मॉडर्न आयुर्वेदा। दुनिया के 5 सबसे प्रदूषित देशों में से एक यानी हम भारत में रहते हैं, जहां हर पल हर सांस के साथ आप धीरे धीरे कई बीमारियों के शिकार बनते जा रहे हैं। कड़वा है पर सच है कि यहाँ रहने वाले हर व्यक्ति का शरीर गाड़ियों से निकलते धुएं से लेकर फैक्ट्रियों की चिमनियों से निकलती जहरीली गैसों तक सब कुछ झेलने के लिए विवश है। इस हवा के साथ कई विषैले और हानिकारक तत्व हमारे शरीर के अंदर पहुंच रहे हैं, जिसका सीधा असर हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम यानी श्वसन तंत्र पर हो रहा है, जिससे सर्दी, खांसी, कफ और ब्रोंकाइटिस और कई प्रकार के इन्फेक्शन शरीर में हो रहे हैं। कई बार दोस्तों, ये इन्फेक्शन और साधारण से रोग उचित रोकथाम और सही इलाज ना मिलने पर अस्थमा और टीबी जैसे घातक रोगों का रूप ले लेते हैं। क्या आपने नोटिस किया है, आपको अक्सर बिना कारण खांसी की शिकायत रहती है? क्या आप महसूस करते हैं आपका गला अक्सर खराब रहता है जबकि आप हर संभव सावधानी रखते हैं? क्या आप जानते हैं कि आपको बार बार ऐसी समस्याएं आपकी कमजोर इम्यूनिटी के कारण हो रही हैं? तो आप टेंशन को कहिए वो पेंशन ले और आपसे हो जाए दूर, क्योंकि अब मैं आपको सर्दी खांसी से बचने का सुपर सीक्रेट बताने जा रही हूँ। मेरा सीक्रेट है गैल्वे का गैल्वेदा कफ एंड कोल्ड सिरप, दुर्लभ जड़ी बूटियों का अद्भुत खजाना जो सर्दी खांसी को करे पल में रवाना। जी हाँ, हम सदियों से इन जड़ी बूटियों का उपयोग श्वसन तंत्र को मजबूत बनाने के लिए करते आ रहे हैं और इन्हीं चुनिंदा जड़ी बूटियों के मेल से गैल्वे ने अपनी आयुर्वेदिक रेंज गैल्वेदा में श्वसन तंत्र के लिए बेहद लाभदायक सिरप गैल्वे गैल्वेदा कफ एंड कोल्ड बनाया है। कफ एंड कोल्ड सिरप गले एवं श्वास संबंधी समस्याओं के लिए एक प्रभावी उपाय है। इसमें मिली हर जड़ी बूटी स्वतंत्र रूप से एंटी इन्फ्लेमेटरी और इम्यून बूस्टर के रूप में काम करते हुए रेस्पिरेटरी फंक्शन को बेहतर बनाती है। गैल्वे कफ एंड कोल्ड सिरप में है वास्का, जो सर्दी खांसी के लक्षणों से राहत देने में मदद करती है। ये श्वास नली में जमा कफ को ढीला कर गले की खराश को भी शांत करती है। कांतकारी, ये गले की खराश के लिए बहुत ही प्रभावी औषधि मानी जाती है। यष्टिमधु, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन यानी फेफड़ों से ऊपर रेस्पिरेटरी ट्यूब व लॉरिक्स नोजल कैविटी में अगर संक्रमण हो तो ये हर्ब उसे ठीक करती है। तुलसी, जो सर्दी खांसी जैसी कई तरह की सांस संबंधी समस्याओं के लिए बेहद प्रभावी हर्ब है। प्रदूषण और जहरीली गैसें सांस के द्वारा जब फेफड़ों में पहुंचती हैं, तब वे वहां पर फेफड़ों के एयर पैसेज को बंद कर देती हैं, जिससे कफ और फेफड़ों में पानी भरने जैसी समस्याएं पैदा होने लगती हैं। कांतकारी हर्ब उन एयर पैसेज को खोलने का काम करता है, जिससे फेफड़े पहले की तरह काम करने लगते हैं। गैल्वेदा कफ एंड कोल्ड सिरप पूरी तरह से आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से बना हुआ है, इसीलिए इसके सेवन से नींद नहीं आती और सुस्ती जैसी समस्याएं नहीं होती हैं। आप इसे डॉक्टर की सलाह के अनुसार रोजाना दिन में 2 बार 1 से 2 चाय के चम्मच के बराबर मात्रा में सेवन कर सर्दी और जुकाम के साथ सांस की अनेकों समस्याओं से राहत पा सकते हैं। तो याद रखिए, गैल्वेदा कफ एंड कोल्ड सिरप है तो सर्दी और खांसी की खैर नहीं।